तो एक बार फिर आप सभी का स्वागत है दोस्तों, नए जोश और जुनून और नई टाइप के साथ में। दोस्तों फिर अपन देखेंगे परसेंटेज की। अपन ने अब तक जो है टाइप 8 कर ली थी दोस्तों। आज अपन देखने वाले हैं टाइप 9 दोस्तों। अपन टाइप 9 के सवाल कैसे कैसे पूछे जाते हैं दोस्तों वो देखने वाले हैं। अब तक अपन 8 टाइप कर चुके हैं दोस्तों, तो आप जाके वीडियो 1 से लेके 8 तक के सभी वीडियो को देख सकते हैं दोस्तों। किस तरह के सवाल हैं, कैसे कैसे सॉल्व करने, क्या क्या अप्रोचेस रहेगी। मैंने उसमें टफ लेवल भी लिया है, कुछ मीडियम लेवल भी रखा है दोस्तों। तो इस प्रकार देखते हैं टाइप 9 T9 के अंदर दोस्तों सवाल नंबर 1 देखते हैं। सवाल नंबर 1 क्या कहता है दोस्तों, बता देता हूं कॉन्सेप्ट क्या है दोस्तों। ऐसे सवाल जिनके अंदर किन्हीं 2 खेलों की बात हो, किसी 2 सब्जेक्ट्स की बात हो, जहां भी 2 चीजों की बात आएगी दोस्तों, तो हम वेन डायग्राम अप्रोच पे जाएंगे। कौन सी अप्रोच लेंगे यहाँ पे? वेन डायग्राम। वैसे तो आप वेन डायग्राम पढ़ेंगे दोस्तों रीजनिंग में, या फिर आपने पढ़ा होगा दोस्तों। अगर नहीं पढ़ा है तो हम रीजनिंग में भी इस टॉपिक को पढ़ेंगे दोस्तों, लेकिन परसेंटेज में कैसे उपयोग होता है ये देखते हैं दोस्तों। सवाल नंबर 1 क्या कह रहा है दोस्तों, किसी परीक्षा में 55% विद्यार्थी गणित में अनुत्तीर्ण हैं। चलो पहले तो मैं लिख लेता हूं, एक तो है गणित मेरे पास और अगला सब्जेक्ट है दोस्तों अंग्रेजी। अंग्रेजी दोस्तों, अगला सब्जेक्ट क्या है? अंग्रेजी है। एक गणित है, एक अंग्रेजी है। यहां पे लिख रहा हूं मैं उत्तीर्ण और यहां लिख रहा हूं मैं अनुत्तीर्ण। अनुत्तीर्ण इसने कहा 55% विद्यार्थी गणित में अनुत्तीर्ण हैं। जब 55% गणित में अनुत्तीर्ण है तो उत्तीर्ण कितने होंगे दोस्तों? 45%। फिर इसने क्या कहा है? फिर इसने कहा है कि 40% विद्यार्थी अंग्रेजी में अनुत्तीर्ण हैं। 40% अंग्रेजी में अनुत्तीर्ण हैं तो कितने रहेंगे उत्तीर्ण? 60% रहेंगे। फिर दोस्तों इसने कहा है कि 10% विद्यार्थी दोनों विषयों में उत्तीर्ण हैं। जब 2 सब्जेक्ट की बात हो रही हो दोस्तों तो अपन 2 वेन डायग्राम बनाएंगे और सबसे पहले दोनों सब्जेक्ट में उत्तीर्ण है या अनुत्तीर्ण है वो भरना है। इसने दिया है 10% विद्यार्थी दोनों विषयों में उत्तीर्ण हैं। ये लो दोस्तों, पहले मैं 10% भर लेता हूं। ये मैं मैथ्स ले लेता हूं, ये इंग्लिश ले लेता हूं दोस्तों। तो गणित में उत्तीर्ण कितने? ये उत्तीर्ण है। ये क्या है दोस्तों? उत्तीर्ण वाला सेक्शन है, तो उत्तीर्ण वाला लेना है। तो 45 में से 10 तो पहले ही आ गए दोस्तों, तो कितना बचा? 35%। 60 में से 10 पहले आ गया दोस्तों, कितना बचा? 50%। 50% दोस्तों। तो आपको ये भी क्या है? उत्तीर्ण है। और ये भी क्या है? ये भी उत्तीर्ण है दोस्तों। जब दोनों ही दोस्तों उत्तीर्ण हैं तो आपको यहां से एक चीज देखने को मिल रही होगी दोस्तों, कुल उत्तीर्ण कितने लोग हैं ये देख लेते हैं। तो ये 35% प्लस में 10% प्लस में 50%। 50, 10, 60, 70, 80, 90, 95, टोटल 95% दोस्तों ये क्या है? उत्तीर्ण है दोस्तों। तो सवाल में दिया है दोस्तों कि 60 विद्यार्थी दोनों विषयों में अनुत्तीर्ण हैं। तो अनुत्तीर्ण कितने बचे? जब 100 में से 95 माइनस करेंगे तो आएगा 5%। 5% विद्यार्थी जो है वो क्या है? अनुत्तीर्ण है, जो कि 60 के बराबर है। तो 1% कितना हो जाएगा दोस्तों? 12। और 100% कितना हो जाएगा दोस्तों? 1200। तो कुल विद्यार्थी कितने परीक्षा में शामिल हुए? पहला सवाल था परीक्षा में कितने विद्यार्थी शामिल हुए। तो कितने विद्यार्थी शामिल हुए दोस्तों? आपको दिख रहा होगा 1200। कितने विद्यार्थी शामिल हुए? 1200। कहां से आया दोस्तों? अपन ने देख लिया उत्तीर्ण कितने? 95%। 100% टोटल थे, 95 उत्तीर्ण है, तो अनुत्तीर्ण कितने? 5%। और उसने कहा कि दोनों विषयों में अनुत्तीर्ण जो है वो कितने हैं? 60 विद्यार्थी है। 5% 60 के बराबर, 1% 12 और 100% 1200 के बराबर। अगला सवाल क्या दोस्तों? ऐसे सवालों में 3 सवाल पूछे जाते हैं या 4 पूछे जाते हैं। सवाल नंबर 1 हो गया दोस्तों। सवाल नंबर 2 देखो, अगला सवाल इसने पूछा है कितने विद्यार्थी कम से कम एक विषय में उत्तीर्ण हुए। दोस्तों ये तो किस में उत्तीर्ण हुए? गणित में। ये किस में हुए? इंग्लिश में। और ये दोनों में उत्तीर्ण हुए। लेकिन दोस्तों कम से कम एक में तो हुई है ना, आपने देखा होगा। अब दोनों में हुए, किस्मत इनकी अच्छी, परीक्षा की तैयारी इन्होंने अच्छी की थी, दोनों में हुए तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन कम से कम एक विषय में तो हुए ही हैं। तो कितने हो गए दोस्तों? 50, 60 और 35, 95। तो सवाल नंबर 2 का उत्तर है 95%। और आपको जब पता है टोटल 1200 है, उसमें से 60 अनुत्तीर्ण रहे, मतलब 5%, तो बचे कितने? 1200 में से 60 घटाओगे तो 95% बराबर आएगा दोस्तों 1140।
क्वेश्चन नंबर 2 का उत्तर भी आपने निकाल लिया 1140। एक बार फिर देख लो, इसने पूछा कम से कम एक विषय में उत्तीर्ण, ये 2 में हुए लेकिन कम से कम एक में तो हुए, ये इंग्लिश में हो गए, ये मैथ्स में हो गए, तो कम से कम एक में होने वाले कितने हैं 95%। कुल स्टूडेंट है, कुल स्टूडेंट का 95% है, कुल कितना था 1200, तो इसका 95% होता है दोस्तों 1140। कैसे निकाला, इसने 5% पहले से दे रखे थे 60, मैंने 1200 में से 60 घटा लिए, डायरेक्ट 1140 मेरा उत्तर आ गया दोस्तों। आशा करता हूं समझ में आया होगा। सवाल नंबर तीसरा देखो दोस्तों, इसी का सवाल नंबर तीसरा कह रहा है कितने विद्यार्थी सिर्फ एक विषय में उत्तीर्ण हुए, सिर्फ एक विषय में उत्तीर्ण हुए। तो सिर्फ एक विषय में, देखो गणित वाले तो अंग्रेजी में फेल हो गए, अंग्रेजी वाले गणित में फेल हो गए, तो सिर्फ एक विषय वाले कितने 50 और 35 85% है। किसका है 85%? कुल का। जब आपको पता है 5% 60 है, अपन को क्या निकालना है 85 निकालना है, 15% घटा लें, 15% कितना हो जाएगा 36 18 180, तो 1200 में से मैं क्या करूंगा माइनस कर लूंगा 180, ये आ जाएगा दोस्तों 1020। मेरा उत्तर है 1020 क्या है, सिर्फ एक विषय में उत्तीर्ण है दोस्तों। आशा करता हूं आपको यह सवाल समझ में आया होगा।